Hey guys, what's up? आज हम कुछ तो करने आए हैं। कुछ तो करने आ रहे हैं because we don't have any more ideas, right? Tier list of branch. यही हम पूरे दिन नहीं देखते रहते। सोच क्या रहे हो यार? सेम ही ब्रांच है दोनों। MNC, obviously God tier branch, right? गॉड टियर ठीक है, MNC. व्हाट अबाउट केमिकल? सना सर आप ए good enough. So guys, next branch. एस्ट्रोनॉटिकल Aeronautical. एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग S tier. Cancel. लग गया बायोटेक. साउंड्स इंटरेस्टिंग बट होता क्या है इस ब्रांच में? बायोटेक. CTL नेक्स्ट ब्रांच क्या है हमारे पास? कंप्यूटर साइंस एंड CC. यार जिस ब्रांच के का 50% क्राउड वीआईटी और एसआरएम में भरा हो उसको तो आप ऐसा और ये में तो डाल ही नहीं सकते। C. पेट्रोलियम इंजीनियरिंग पेट्रोलियम. भाई अपना कॉलेज कौन सा है यार? थोड़ा प्लीज स्पॉन्सर अस बिग महारत्न We aren't paid enough यार, प्लीज इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग। अरे तो विदाउट अबे क्या कर रहे हो? अरे ओवरऑल गॉट इंटरेस्ट आप कौन सा ईसी डीटीएल दुनिया चल रही है क्या? ऊपर क्या है? ऊपर ए इसके ऊपर उसके ऊपर उसके ऊपर और ऊपर कर दे और ऊपर कर निकाल को विंडो मार डी टीयर